लड़की सब इतना नहीं सोचती है सब। अच्छा नाक से कौन सर जब क्वेश्चन जब समझा दे तब बोला कीजिए। साउंड में किट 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 कर रहा है, साउंड में क्या आवाज कर रहा है, तुम लोग साउंड नहीं देख रहे हो ठीक से। लड़का सबको दिक्कत हो जाता है तो बहुत अच्छा लगता है कि अटैक आ जाएगा हमको। उधर भी हो रहा है ऐसे। हाँ तो यही सब खुदरा खुदरा पाप होता है, सताओ लड़का को, ये सब सही करो जल्दी। समझ आ गया, टेंशन नहीं लो, सही हो जाएगा। यहाँ पे बबनी एक क्वेश्चन है, नाक से खून क्यों? वो गर्मी के दिन में ही होता है, ठंडी में भी हो जाता है, तब डॉक्टर से दिखाइए आप। वो आपका डॉक्टर से तब आपको दिखाना पड़ेगा, वहां पे नसें पतली हो गई होंगी। गर्मी के दिन में क्या होता है ना, हवाएं पतली हो गर्म होकर ऊपर उठ जाती हैं, तो हवा जब यहाँ हवाओं की कमी हो जाएगी तो हमारे शरीर को हवा दबा के रखता है, और उस हवा को कैंसिल कौन करता है? अंदर का ब्लड प्रेशर। ये दोनों का बराबर होना जरूरी है। समझ में आएगा कि नहीं आएगा? अगर ब्लड प्रेशर कम पड़ गया तो हवा दाब देगी, और हवा का प्रेशर कम हो गया तो ब्लड दाब देगा। तो गर्मी के दिन में हवाओं का प्रेशर कम हो जाता है, क्योंकि हवाएं गर्म होकर ऊपर उठ जाती है, तो हमारे आसपास में हवाओं की क्या हो जाती है? कमी हो जाती है, और पीछे से ब्लड प्रेशर ढकेल देता है, बस यहाँ की नसें फट जाती है, क्या आने लगता है? ब्लड। तो नस कमजोर होगी तो ब्लड आने लगता होगा। यहाँ पे डॉक्टर से दिखाना पड़ेगा अगर गर्मी के अलावे कहीं होता है तो नाक से ब्लड। समझ में आ रहा है कि नहीं? दूसरा, कई लोग नाक से खराटे लेते हैं, तो देखिए नाक से सोने के समय खराटा नहीं लेता है सब। अरे हम काय को लेने जाएंगे खराटा? मेरे पापा लेते 2-3 बीघा तक सुनाई देता है, बहुत खतरनाक लेते हैं यहाँ पे। तो होता क्या है कि नाक की कुछ चीजें जो होती हैं, ट्रैक हल्का अगर मुड़ गया है, अपने ट्रैक पे नहीं है, तो जब तक हम जगे रहते हैं तो ब्रेन एडजस्ट करके भेज देता है हवा को, लेकिन जब हम सो जाते हैं तो ब्रेन एडजस्ट उसको नहीं करता है, तो रास्ता तो टेढ़ा मेढ़ा रहता है, तो ऐसा खराटे बजने लगते हैं वहाँ पे। तो कुछ ऑपरेशंस भी होते हैं, नहीं तो नॉर्मल सही भी होता है, लोगों को आदत लग जाता है इसे खराटे वगैरह लेने वाले। समझ में आ गया कि नहीं आ रहा है? हाँ अरे मुंह से सांस ले, वो सब आदमी का अपना प्रॉब्लम है। तुम्हें कहो अपन अपन समस्या ले आके यहाँ फाउंडेशन में गिनवाएगा, मुंह से काहे सांस लेते हैं? कौन बोल दिया मोटा आदमी खराटा लेता है? अजीब वाला, खराटा को वसा से कोई मतलब ही नहीं है। मोटापा किसकी वजह से होती है? वसा के वजह से होती है। अब खराटा को जरूरी थोड़ी है कि आदमी मोटा ही ले, दुबला पतला भी आदमी ले सकता है खराटा, लेकिन ज्यादातर खराटा आदमी ही लेता है सब। हाँ ज्यादा काम करता है, थक जाता है। ये भी वही है लग रहा है। हाँ चलिए अब आगे ध्यान से समझते हैं।